إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار عن أنس بن مالك رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا مررتم برياض الجنة فارتعوا قالوا وما رياض الجنة قال حلق الذكر رواه أحمد والترمذي وأبو يعلى وحديث وهو حديث حسن أنس بن مالك رضي الله تعالى عنه فرماتے ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا جب تم جنت کے باغوں سے گزرو تو خوب سیراب ہو جاؤ خوب سیر ہو جاؤ خوب چرو خوب سیراب ہو قالوا وما رياض الجنة صحابہ نے پوچھا اللہ کے رسول یہ جنت کے باغ کیا ہیں آپ نے فرمایا حلق الذکر ذکر کے حلقے اس حدیث کو امام احمد نے امام الترمذی نے اور اسی طرح سے امام ابو یعلیٰ نے روایت کیا ہے اور یہ حدیث سند کے اعتبار سے حسن درجے کی ہے اس حدیث سے دینی مجالس کی اہمیت معلوم ہوتی ہے وہ مجالس جن میں اللہ رب العالمین کی بڑائی بیان کی جاتی ہے جس میں لوگ بیٹھ کے اللہ کی عظمت کا تذکرہ کرتے اور سنتے ہیں جس میں دل اسباب سے ہٹ کے رب العالمین کی طرف مائل ہوتا ہے اللہ کی عظمت اللہ کی بڑائی دل پر چھا جاتی ہے جس میں دنیا سے دل پھر کر آخرت کی طرف راغب ہوتا ہے دنیا کی لذتوں سے دل کھٹا ہو جاتا ہے اور آخرت کی طلب دل میں پیدا ہوتی ہے جنت کی طلب دل میں پیدا ہوتی ہے جس میں بندہ اللہ کی بات سن کر رسول کی بات سن کر اللہ کو یاد کرنے والا بنتا ہے اپنی زندگی کے مقصد کو اپنے دل میں واپس تازہ کر لیتا ہے اپنے ایمان کی تجدید کرتا ہے یہ وہ مجالس ہیں جن میں قرآن کی بات ہوتی ہے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث کا تذکرہ ہوتا ہے جس میں اللہ رب العالمین کی عظمت اور رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم پر درود کا اہتمام ہوتا ہے جس میں قرآن و سنت کے احکام بیان ہوتے ہیں زندگی کا مقصد اور اس مقصد کو پورا کرنے کے لیے کیا کرنا چاہیے ان باتوں کا تذکرہ ہوتا ہے جس میں عقیدے کی بات ہوتی ہے عبادات اور احکام ذکر ہوتے ہیں جس میں ترغیب و ترہیب کی بات ہوتی ہے کہ آدمی کا دل عمل کرنے والا بنے گناہوں سے بچنے والا بنے دل میں دین پر چلنے کا جذبہ اور نیت اور عزم پیدا ہوتا ہے اپنے گناہوں کا احساس ہوتا ہے آدمی استغفار کرتا ہے ایسی مجالس جن میں انسان علم اور ایمان کے اعتبار سے ترقی کرتا ہے ایسی مجالس کو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا یہ ریاض الجنہ ہے جنت کے باغ ہیں دنیا کے باغ وہاں راحت ملتی ہے جسمانی اعتبار سے ٹھنڈی ہوائیں چلتی ہیں وہاں پھل ہوتے ہیں آدمی توڑ کے پیڑ سے کھاتا ہے لذت اس کو دنیاوی اعتبار سے جسمانی اعتبار سے نصیب ہوتی ہے لیکن ایک اعلیٰ لذت ہے جو انسان کے دل کو اس کی روح کو نصیب ہوتی ہے جس کے بغیر وہ بھوکا پیاسا رہتا ہے جس کے بغیر اس کی زندگی میں خلا رہتا ہے ایک قسم کا وائٹ جس کو آپ کہتے ہیں
एक किस्म का वैक्यूम जिसको आप कहते हैं, अंधेरा अंदर छाया रहता है, अंदर एक किस्म की वहशत होती है। ऐसी दीनी मजालिस में जब हम बैठते हैं, अल्लाह और उसके रसूल की बात को कहते सुनते हैं, ऐसी मजालिस हमारे ईमान को ताज़ा करती हैं और हमारे दिलों को लज्जत बख्शती है। और असल चीज़ वही है जो आदमी को दिल में महसूस हो, वरना बाज़ औक़ात आदमी जिस्मानी एतबार से भी लज्जत पाता है, लेकिन दिल में वहशत होने की वजह से उस लज्जत का वाकई एहसास इंसान को नहीं होता है। बहुत बड़ी मुसीबत सर पर मंडरा रही हो और आदमी लजीज से लजीज खाना खाए, तभी भी वो खाना वाकई उसको लजीज महसूस नहीं होता है। असल दिल है, और दीनी मजालिस का बराह रास्त फ़ायदा आदमी के दिल को होता है। अल्लाह की याद, अल्लाह का तज़किरा, अल्लाह की नसीहत का मुज़ाकिरा आदमी के दिल को सुकून और इत्मीनान देता है। अला बिज़िक्रिल्लाहि तत्मइन्नुल क़ुलूब, खबरदार अच्छी तरह जान लो, अच्छी तरह सुन लो, अला बिज़िक्रिल्लाहि तत्मइन्नुल क़ुलूब, अल्लाह की याद ही से दिलों को इत्मीनान नसीब होता है। इससे मालूम होता है कि ऐसी मजालिस बहुत बड़ी नेमत है जहाँ पर अल्लाह का तज़किरा होता हो, बंदा अपने मालिक के हकीकी से जुड़ता है, अपने रब से अपने ताल्लुक़ को सही करता है। दुनिया अल्लाह को भुलाती है, दीनी मजालिस वापस दिल को रीसेट करके अल्लाह को याद दिलाती है। दुनिया आखरत से गफलत में डालती है, दीनी मजालिस में आखरत याद आती है, ज़िंदगी का मकसद याद आता है। दुनिया में गुनाह के माहौल में इंसान गलतियां करता रहता है, शैतान बुराइयों को मुज़य्यन करके उसके सामने पेश करता है। दीनी मजालिस में दीनी माहौल का असर आदमी के दिल पर रहता है, और अल्लाह और उसके रसूल की बात सुनकर दिल फिर से वापस साफ़ सुथरा हो जाता है। जैसे छत पर बहुत मूसलाधार बारिश होने के बाद कचरा और धूल मिट्टी सारी बहा के साफ़ करके ले जाता है, माहौल में एकदम ताज़गी आ जाती है, ठंडक पैदा हो जाती है। इसी तरह से जब दीनी मजालिस में आदमी वाकई तलब वाला दिल लेकर बैठता है तो महरूम नहीं रहता है। महरूमी से बचने के लिए और अल्लाह से पाने के लिए ज़रूरी है कि इन मजालिस में हम ऐसा दिल लेकर बैठें जिसमें तलब हो। इसलिए कि जब ज़मीन सूखी होती है, जैसे ही उसमें बारिश और पानी उस पर डाला जाता है, बारिश होती है फौरन उसको जज्ब कर लेती है। वो प्यास हमारे अंदर होना चाहिए, लेकिन इस्तिग़ना के साथ जब दीनी मजालिस में आदमी बैठता है फ़ायदा नहीं होता है। तलब के साथ जब बैठता है, प्यास लेकर बैठता है, अपनी हाजत समझ के बैठता है, अपनी ज़रूरत समझ के बैठता है, ऐसा इंसान दीनी मजालिस से फ़ायदा उठाता है, चाहे एक आयत हो, चाहे एक हदीस हो। और अगर नहीं तो फिर सैकड़ों हदीसें और सैकड़ों आयतें उसके सामने पेश की जाएं, कुछ फ़ायदा नहीं होता है। कलकूजी मुजखियन हदीस में जैसा आया है, टेढ़ा बर्तन, पानी गिरता है ठहरता नहीं, बह के निकल जाता है। प्याला आप टेढ़ा रख दें, पानी उसमें नहीं रुकेगा, पानी बह के निकल जाता है। दीन की बात वो सुनता है लेकिन दिल में बैठती नहीं है, करार नहीं पकड़ती है। वाकई एक बीज जब ज़मीन में डाला जाता है और ज़मीन में ठहरता है, उससे फलदार दरख्त निकलता है। इसी तरह से अल्लाह और उसके रसूल की बात, खैर की बात जब दिल में बैठ जाती है, करार पकड़ती है, जड़ पकड़ लेती है, तो उससे ईमान भी मज़बूत होता है और ईमान का तना और पेड़ उससे नमूदार होता है और उससे आमाले सालिहा निकलते हैं। ये जो ज़िंदगी है, इस ज़िंदगी में इंसान का वक्त एक एक लम्हा करके गुज़रता जा रहा है। हो सकता है तिजोरी में पैसे वैसे ही पड़े हों, साल गुज़र गया वैसे ही हैं,
बैंक बैलेंस जो कतू है रुका हुआ है, टाइम नहीं, वक्त नहीं। वक्त को आप रोक के कहीं रख नहीं सकते हैं। पैसे को आप रोक के रख सकते हैं, भाई मेरे पास 1,00,000 रुपया है, 10,00,000 रुपये हैं, 50,00,000 रुपये हैं, मैंने रख दिया हूँ, फ्यूचर में इन्वेस्ट करना है, बिजनेस में काम आएगा, बुढ़ापे में काम आएगा, रख दिया, वो रुका रहेगा। टाइम ऐसा है कि मैंने 10 साल ऐसे रख दिए हैं, टाइम ऐसा नहीं, टाइम ख़त्म होता जा रहा है। आप चाहें न चाहें रोकने की कोशिश करें, वो रुकता नहीं है। वो पानी को मुट्ठी में पकड़ने की तरह है, पकड़ सकता है आदमी, निकल जाता। वक्त इंसान के अपने कब्ज़े में नहीं है, वक्त गुज़रता जा रहा है। इस गुज़रते हुए वक्त को सही इस्तेमाल करना इस ज़िंदगी में सबसे बड़ी अक्लमंदी है, और इस गुज़रते हुए वक्त में अपने आप को फजूलियात में, गुनाहों में मशगूल करना सबसे बड़ी नादानी है, और यही वो चीज़ है जो सबसे बड़ा खसारा इंसान के लिए लाती है। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने इसीलिए जब खसारे का ज़िक्र किया तो वक्त की कसम खाई, वल असर इन्नल इंसान लफी खुसर, कसम ज़माने की। ज़माना क्या है? वक्त है। कसम ज़माने की इंसान खसारे में है। मालूम हुआ कि इंसान के खसारे का वक्त से कोई ना कोई ताल्लुक़ ज़रूर है, तभी तो अल्लाह खसारे का तस्करा करने के लिए वक्त की कसम खा रहा है कि ये जो टाइम मिला है, ये जो मौका मिला है, ये जो ज़िंदगी मिली है, इंसान पैसे की तो कदर करता है लेकिन इस ज़िंदगी की नहीं करता, पैसे को संभाल के इस्तेमाल करता है लेकिन वक्त को नहीं, जबकि पैसे से ज़्यादा वक्त कीमती है। लेकिन इंसान अपने औकात को ऐसी चीज़ों में लगाता है जिनका वाकई कोई फ़ायदा नहीं, या ऐसी चीज़ों में लगाता है जो गुनाह है, बल्कि भलाइयों में भी लगाता है तो बाज़ औकात ऐसी भलाइयों में लगाता है कि उससे ज़्यादा बड़ी भलाई का मौका था उसके पास। यही वो चीज़ है जो इंसान को याद रखना है कि अपने वक्त का सही इस्तेमाल करना। और इसी में से एक चीज़ ये भी है कि एक इंसान ऐसी मजालिस में जाए जो उसके दिल को वापस से बेहतर बना दे। क्यों? इसलिए कि दिल का बेहतर बनना इंसान के बेहतर बनने की शुरुआत है। दिल बिगड़ा, ज़िंदगी बिगड़ी। दिल में सुधार आया, ज़िंदगी में सुधार आएगा। सुधार अंदर से बाहर की तरफ होता है, बाहर से अंदर नहीं। सुधार अंदर से बाहर की तरफ होता है। इसीलिए अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, अला इन फिल जसद मुद्गह इदा सलहत सलहल जसद कुल्लु व इदा फसदत फसदल जसद कुल्लु अला वही अल-क़ल्ब। खबरदार, आदमी के जिस्म में गोश्त का एक टुकड़ा है, अगर वो सही हो जाए पूरा जिस्म सही हो जाता है। अगर उसकी इस्लाह हो जाए, उसमें सुधार आ जाए, पूरे जिस्म की इस्लाह होती, पूरे जिस्म में सुधार आता है। अगर उस हिस्से में, गोश्त के टुकड़े में बिगाड़ आ जाए, पूरे जिस्म में बिगाड़ आ जाता है। आँख, कान, नाक, जुबान, हाथ, पांव, सब में बिगाड़ आता है। उस एक हिस्से में बिगाड़ आने के नतीजे में क्या हिस्सा है वो? अला वही अल-क़ल्ब। अच्छी तरह जान लो आदमी का दिल। मालूम हुआ कि दिल का बिगाड़ ज़िंदगी में बिगाड़ लाता है, और दिल का सुधार ज़िंदगी में सुधार लाता है। लेकिन दिल का सुधार कैसे आए? कौन है डॉक्टर? दो गोलियां खा लिया और सही हो गया है ऐसा? खून के दौरान के लिए तो डॉक्टर मदद कर सकता है, इलाज कर सकता है, लेकिन शैतान जो उस खून के दौरान के साथ आदमी की रगों में दौड़ रहा है, जो उसको गुनाहों की तरफ मायल करता है, और वो वसवसे जो शैतान दिल में डाल रहा है, और वो जो नफ्स जो गुनाहों के इरादे कर रहा है, वो जो दिल जो बिगाड़ का शिकार है और इंसान को गुनाहों की तरफ ले जा रहा है, इरादे कर रहा है, उम्मीदें और इसी तरह से गुरूर में मुबतला है, उस दिल का इलाज करने वाला डॉक्टर कहाँ है? वो ये मजालिस है।
इस प्रोसेस में जब वो आता धुल के निकलता। आपके कपड़े आपको धोने क्या करते आप, वॉशिंग मशीन में डालते हो, उसको धुल के बाहर निकलता साफ सुथरा। हमारे दिल को धोने की वॉशिंग मशीन कहाँ है? ऐसी है कुछ? निकाला डाला रात में या सुबह तक ठीक ठाक, चलो अल्हम्दुलिल्लाह सुधर गया, हाँ है ऐसा? दिन ब दिन दिन ब दिन दिल में बिगाड़ और जंग लगता चला जाता है, और फिर इन बुराइयों के असर से दिल और ज़्यादा जंग आलूद हो जाता है, यहाँ तक कि कभी इतना दूर निकल जाता है कि आदमी का दिल इतना ज़्यादा जंग आलूद होता है कि फिर वो हक समझ नहीं पाता है और हक का इनकार करने वाला बनता है और आखिरत में काफिर बन जाता है। काफिर बन के उठाया जाता है, गुनाह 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 करते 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 कुफ्र तक चला जाता है, और दुनिया में हक को समझने से महरूम होता है और आखिरत में अल्लाह के दीदार से महरूम हो जाता है। दुनिया में हक को देखने से महरूमी, दिल पर पर्दे पड़ जाते हैं, हक को देख नहीं पाता, इनकार कर देता है, और हक को देख नहीं पाने का अंजाम आखिरत में है कि उसको हक अल्लाह रब्बुल आलमीन को देखने की तौफीक नहीं मिलेगी, मौका नहीं मिलेगा। कल्ला बल अराना अला कुलूबिहिम मा कानू यकसिबून, कल्ला इन्नहुम अर रब्बिहिम यौमा इदिल महजूबून, नहीं बल्कि इनके दिलों पर जंग लग गया उनके उस कमाई की बदौलत, उनके बुरे आमाल की बदौलत जो दुनिया में करते थे। बुरे आमाल के नतीजे में दिल जंग आलूद हो गया, जंग लग गया उसे ऊपर। मालूम है कि बुरे आमाल, बुरे माहौल में आदमी बुरे काम करता है, दिल ख़राब होता उससे, उस पर जंग लग जाता, हक की मारिफत में रुकावट बन जाता है, हक समझ में नहीं आता, सही बात की कबूलियत मुश्किल हो जाती है, और इंसान हक का इनकार कर देता है दुनिया में। इसका अंजाम आखिरत में क्या है? इसी दिल के जंग का नतीजा क्या है? कल्ला इन्नहुम अर्रब्बिहिम यौम इदिल महजूबून, नहीं बल्कि क़यामत के दिन वो अपने रब को देखने से महरूम कर दिए जाएंगे, वो हिजाब में रहेंगे, अल्लाह के और उनके दरमियान हिजाब आ जाएगा। दुनिया में उनके और हक के दरमियान हिजाब था, दिल के जंग की वजह से पर्दा पड़ गया उनके दिल पर, क़यामत के दिन भी पर्दा पड़ जाएगा उनकी आँखों पर, अल्लाह को नहीं देख पाएंगे। कहाँ चला गया? देखिए यहाँ का नुकसान वहाँ हुआ, दिल का बिगाड़ हक के दीदार में रुकावट बना, और यही बिगाड़ आखिरत में रब्बुल आलमीन के दीदार में रुकावट बन गया, कुफ्र तक चला गया आदमी। दिल को नहीं धोने का, दिल की इस्लाह नहीं करने का अंजाम क्या है? ये दीनी मजालिस हैं जहाँ पर इंसान बैठता है, कुछ करना नहीं पड़ता, बैठे रहो, सुनते रहो, ध्यान दो, अपने दिल का जायज़ा लो, और इसमें दिल क्या होता है? धुल के बाहर निकलता है। मस्जिद से जब ये बाहर निकलता है दिल की हालत और होती है। अब हर आदमी का हाल अलग है, कोई गफलत में होता है, कोई वाकई सुनता है, ध्यान देता है, अपने दिल का जायज़ा लेता है, कोई घड़ी देखता रहता है, कोई और अपनी दुनिया में लगा रहता है, कोई चुपके से मोबाइल निकाल के व्हाट्सएप चेक करता रहता है, और कोई कुछ करता है। जैसा बर्तन उतना मिलेगा, और बर्तन लाया भी लेकिन पकड़ा उल्टा, मिलेगा अल्लाह की तरफ से जो भी फैज़ान हिदायत का होगा वह हासिल नहीं हुआ। बारिश बरसी लेकिन कटोरा उल्टा था, कटोरा सही पकड़ना भी ज़रूरी है, प्याला सही पकड़ना भी ज़रूरी है। हम भिखारी भी ढंग के नहीं, फ़कीर भी ढंग का हो कि अल्लाह से लेते वक्त में वो बर्तन भी सही रखे। ये दिल का बर्तन है जिसमें हिदायत और ईमान जमा होता है, अगर ये सही ना हो, अगर उल्टा पकड़े बर्तन, तो बारिश होगी, हिदायत का फैज़ान होगा, लेकिन इस पर से क्या होगा? गुजर जाएगा, जमा नहीं होगा।
और सुराख वाला बर्तन लेकर आ गया तब भी आएगा, लेकिन थोड़ी देर तक रहेगा, फिर कतरा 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 करके उसमें से निकल जाएगा। लिहाजा ये देखें कि हम कैसा दिल लेकर हाजिर हुए हैं। ये दिल बर्तन है इल्म का, ईमान का, तकवा का, यकीन का, तवक्कुल का, अल्लाह से मोहब्बत का, अल्लाह के खौफ और खशियत और खुशू और खुदू का। ये दिल वो बर्तन है जिसकी हिफाजत बहुत ज़रूरी है। इसमें सुराख नहीं होने देना और लेते वक्त इसको उल्टा नहीं रखना, ये सोचना बहुत ज़रूरी है। दीनी मजालिस बहुत बड़ी नेमत है। आज इस फितने के दौर में, बिगाड़ के दौर में, गुमराही के दौर में, गुनाहों की के फैलने के दौर में, ये दीनी मजालिस हमारे लिए किले की तरह हैं। लेकिन शैतान दिल में क्या डालता, अब तक क्या भला हुआ तेरा, जा के जो अब जाएगा तू, बाहर बैठ, यहाँ वहाँ घूम, दोस्तों के पास जा, चल इधर जाएंगे उधर जाएंगे, महरूम करता है। वही तो बातें हैं, कुरान हदीस ये वो सब वही तो है। नया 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 क्या है, नया क्या है? और आदमी को शैतान किसी तरह से गुमराही की लोरी सुना के, गफलत की नींद सुला के उसको मौत तक ले जाता है। कभी कभी तो दिल मर भी जाता है, इतना गाफिल हो जाता है कि मौत की तरह गाफिल होता है और हलाक हो जाता है। ये दीनी मजालिस बहुत ज़रूरी है। मैं इसलिए कह रहा हूँ कि इस दौर में इसकी अहमियत धीरे धीरे कम होती जा रही है। आने वाले आते हैं, लेकिन एक बड़ा तबका है जो जिसको एहसास नहीं है। लाइव सुन लेंगे घर में बैठ के, बाद में डाउनलोड कर लेंगे, बहुत लंबा होता है दर्स, क्लिप चलते हैं हमको, चौंचले तो दिल के बड़े हैं। हाँ, क्रिकेट मैच का क्लिप नहीं चाहिए भाई, पूरी मैच चाहिए, लेकिन दर्स का क्या चाहिए, क्लिप चाहिए। बल्कि मौली साहब को भी मशवरा देते, थोड़ा मुख्तसर किया करो, शॉर्ट में बोलो। अच्छा, शॉर्ट में बोलो। और रात में खाना खा के जब लुंगी बनियन पहन के पान की टपरी पे बैठता है, शॉर्ट में बात करता है, 2 बज गए, हाँ, व्हाट्सएप चेक करता है, शॉर्ट में करता है, 1 घंटा निकल गया, हाँ, दोस्तों के साथ दावतों में बैठता है, मुर्गियाँ उड़ाता है, शॉर्ट में करता है, जाने लगता है कोई, भाई टाइम होगा, अरे बैठना, कहाँ जा रहा, घर में क्या रखा है, हाँ बैठ यहाँ पे, मज़ा आ रहा है, मजलिस का मौसम ख़राब मत कर, है कि नहीं है, हाँ, वहाँ शॉर्ट नहीं है। दीनी मजालिस शॉर्ट, ज़रा शॉर्ट क्लिप बनाओ। आज हम कहाँ जा रहे हैं, हम दीन को भी अपने चोचलों के साथ हासिल करना चाहते हैं, हम दीन भी सीखना चाहते हैं, दीन पर अमल करना चाहते हैं, अपने मिजाज के मुताबिक, अपनी चाहत के मुताबिक, वैसा नहीं जैसा हमारा रब हमसे चाहता है। हम अपने रब की चाहत को भी अपनी चाहत के हिसाब से पूरा करना चाहते हैं। आदमी वाकई ईमान की लज्जत महसूस नहीं करता है जब तक कि अपनी चाहत को अल्लाह की चाहत के आगे डाल ना दे। मेरी कोई चाहत नहीं, अल्लाह तेरी चाहत, जो तू चाहेगा मैं करूँगा, तेरी पसंद मेरी पसंद, तेरा हुक्म मेरी ज़िंदगी में नाफिज होगा, जो तू कहेगा मैं करूँगा, मैं वो पसंद करूँगा जो तू पसंद करता है, मैं वो पसंद करूँगा, मेरी पसंद वो जो तेरी है, मेरी अपनी कोई पसंद नहीं, मेरी चाहतें तेरी चाहत के ताबे। जब ये इंसान की ज़िंदगी में आ जाए, उसकी ज़िंदगी खैर वाली बन जाती है, फिर वो ऐसी जन्नत में होता है जो दूसरों को दिखाई नहीं देती। वो दुनिया में होता है, लेकिन उसका दिल एक एतबार से जन्नत में होता है। इसीलिए इब्ने तैमिया रहमतुल्लाह अलैह को जब क़ैद किया गया, कहा मेरी जन्नत मेरे दिल में, क़ैद करके मुझको क्या करेंगे ये लोग, बाहर से क़ैद में हूँ मैं, अंदर से मेरी जो लज्जत है इल्म की लज्जत, किताब व सुन्नत में गौर करने की, अल्लाह से मुनाजात, ये जिक्र और तिलावत, और वो सारी लज्जतें छीन सकते मेरे से,
अंदर की लज्जत कहाँ से छीनेंगे, बाहर की लज्जतें कट कर दी मुझसे। ये जो चीज़ है अंदर की लज्जत, अल्लाह से ताल्लुक की लज्जत, अल्लाह की याद की लज्जत, अल्लाह से दुआ की लज्जत, अल्लाह से खौफ और उम्मीद और अल्लाह के आगे झुकाव की लज्जत, वो सारी लज्जतें वो यहाँ हैं, वो बाहर आपको नहीं मिलेगा। इल्ला ये कि आदमी का दिल ऐसा हो कि वो गफलत के माहौल में भी अल्लाह को याद करने वाला हो। लेकिन कहाँ हैं हम लोग, कहाँ जा रहे हैं, सोचिए है ऐसा? हमारा जिक्र भी तो रस्मी हो चुका है, हम अल्लाह को याद भी करते हैं, सुबहान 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 अल्हम्दुलिल्लाह, क्योंकि टाइम लिमिट है अपने पास। ये भी शॉर्ट क्लिप है, एक तेज़ी से अल्लाह अकबर अल्लाह अकबर अल्लाह अकबर अल्लाह अकबर अल्लाह अकबर गिन लिया हमने। गिनती ऐसी फास्ट होना चाहिए, है कोई माई कलाल जो मुझसे जीत सके? तेज़ खाना वैसा नहीं खाएगा कोई, जल्दी खा, जरा आराम से खा, लज्जत लेके खा भाई। खाली निकलेगा, खाली निकलने में टेस्ट थोड़ी ना मालूम पड़ेगा। खाने को सिर्फ सेहत के लिए थोड़ी खाते हैं, जायके के लिए भी तो खाते ना, जरा मज़े लेके खा भाई। बच्चे को आप देखिए, एक आप चॉकलेट दे दो उसको, एक आइसक्रीम दे दो उसको, वो पूरा मज़ा लेके खाएगा। घर वाले बोलते अरे ख़त्म कर जल्दी से, कब से लेके बैठा उसको, वो एंजॉय कर रहा है उसको। काश के हमारा दिल अल्लाह और उसके रसूल की बात को ऐसे एंजॉय करता है। एक एक आयत में, एक एक लफ्ज़ पे आदमी गौर कर रहा है, एक एक हदीस में गौर कर रहा है, उससे अपने ईमान को ताज़ा कर रहा है, अपने इल्म में बढ़ोतरी उसके करा रहा है, उसके ज़रिए से एक एक बात को समझने की कोशिश कर रहा है, उसकी गहराई में जा रहा है। लेकिन आज वो चीज़ ख़त्म होती चली जा रही, कौन गहरा जाए भाई, हमको शॉर्ट में बताओ, बुलेट पॉइंट्स में बताओ हमको, डू डोंट डू डोंट डू डोंट करो हमको, डूज एंड डोंट्स एक्शन पॉइंट्स के हिसाब से बताओ हमको। हम लोग दिन भी मैनेजमेंट के हिसाब से करने लग गए, अब मैनेजमेंट की जो प्रिंसिपल्स हैं वो भी हमारे दिन में आ गए अब, और हमारे अंदर से वो रूहानियत निकलती जा रही और हम मशीन बनते चले जा रहे हैं। कैफियत से बढ़ के हम बस मालूमात का एक डिब्बा बन के रह गए हैं, हमारे कुलूब हार्ड डिस्क बन गए हैं, पेन ड्राइव्स बन गए हैं, फ्लैश ड्राइव्स बन गए हैं, जिसमें डेटा स्टोर होता है, बस कैफियत नहीं, वो लज्जत नहीं जो उस इल्म से इंसान को होनी चाहिए, मिलनी चाहिए। अपने दिल का जायज़ा लें, अपने दिलों की सख्तियों को दूर करें, अपने दिल को सख्त होने से बचाना बहुत ज़रूरी है। और दिल की सख्ती से नजात का रास्ता क्या है? अल्लाह की याद, दीनी मजालिस में वाज़ो नसीहत, किताब व सुन्नत की बात, दुआ, इबादात, मुनाजात, ये जो आदमी के दिल को नरम करती है। इंसान के लिए दुनियावी जहन्नम और सज़ा ये है कि आदमी का दिल सख्त हो जाए। आदमी के दिल का सख्त होना ये दुनियावी सज़ा है, अल्लाह की तरफ से ये सज़ा मिलती है। तो ये ज़िंदगी ख़त्म होने वाली है, वक्त कीमती है, सही जगह उसका इस्तेमाल करना अक्लमंदी है, गलत जगह वक्त का इस्तेमाल करना खसारा है। दीनी मजालिस में आके बैठना अल्लाह की तौफीक के बग़ैर नहीं हो सकता। जिसको अल्लाह ताला इस बिगाड़ के दौर में दीनी मजालिस में बैठने की तौफीक दे दे, बड़ा खुशकिस्मत आदमी है। ये जन्नत में जाने की शुरुआत है, इसीलिए अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क्या फरमाते हैं, इदा मररतुम बिरियादिल जन्नति फरतऊ, जब तुम जन्नत के बागों से गुजरो खूब चरो, खूब सैर हो के खाओ। मालूम है कि ये भी ग़िज़ा है। आप देखिए क्या कह रहे हैं, कहना क्या चाह रहे हैं अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, इदा मररतुम बिरियादिल जन्नत, बाग में जब जाओ, लेकिन कौन सा बाग, जन्नत वाला बाग, वो तो दुनिया में है, आखिरत में कहाँ। अब इब्ने तैमिया का कौन समझ में आएगा,
کہ جب تم جنت کے باغوں سے، جنت کا باغ تو وہاں ہے نا، یہاں کیسا؟ اور یہاں کہہ رہے ہیں فرتعو، فرتعو جانور جب جاتا ہے باغ میں، کھیتی میں، کھاتا ہے، چرتا ہے، وہ یعنی وہ غذا لیتا ہے، سسٹیننس، اپنا فوڈ، اپنا کھانا کھاتا ہے وہ، معلوم ہے کہ یہ جو مجالس ہیں اس میں کچھ غذا ہے، پیٹ کی نہیں، دل کی، انسان کی روح کی غذا اس میں ہے. تو کہا کہ فرتعو، خوب چرو، خوب سیراب ہو، کھاؤ، لو غذا، وہ فوڈ لو اپنے لیے. صاحب بولی جنت کے باغ کیا ہیں؟ کا حلق الذکر، ذکر کے حلقے، مل بیٹھیں لو اور اللہ کی بات ہو، دین کی بات ہو، آخرت کی بات ہو، کتاب و سنت کی بات ہو، ایمان و عمل کی بات ہو، اخلاق کی بات ہو. یہ جو ذکر ہے، یاد دہانی، ریمائنڈر، بھول جاتا آدمی زندگی میں، دنیا کے کام کاج میں بہت ساری باتیں بھول جاتا ہے، اپنے مقصد کو، اپنی ذمہ داریوں کو، اپنے انجام کو بھول جاتا آدمی، ان مجالس میں وہ یاد آتا ہے. یہ جو یاد ہے یہ روح کی غذا ہے، دل کی غذا ہے. اسی لیے اہل علم، کھانا پینا کم رہا تو بھی چلتا، یہ مس نہیں ہونا چاہیے. آپ دیکھیے اہل علم، ان کی زندگی میں ملے گا بیٹھے بیٹھے. ایک حدیث ہے اس پر غور کرے رات گزر گئی، ایک آیت ہے آپس میں اس کا تذکرہ چل رہا ہے، وقت گزر گیا، گھنٹوں چلے گئے. وہ جو غذا ہے، جو دل کو خوشی اس سے ملتی ہے، ایمان میں اضافہ ہوتا ہے، اللہ سے تعلق ہوتا ہے، آدمی ایک بہتر انسان بنتا ہے. یہ کہیں اور نہیں مل سکتا ہے، یہ کہیں اور نہیں مل سکتا، یہ کتاب و سنت کی مجالس میں مل سکتا ہے. اس لیے ان مجالس میں آنا یہ ایک بہت ہی اعلیٰ قسم کی غذا کا حقدار بننا ہے، جو کہیں اور مل نہیں سکتی ہے. وہ انفرادی چیز نہیں ہے، یہ اجتماعی بھی ہے. اس کا ایک پہلو یہ بھی ہے کہ اذا حنق الذکر، اذا مررتم برياض الجنہ، جب تم جنت کے باغات سے گزرو خوب سیر ہو جاؤ، پیٹ بھر کے کھاؤ. ولیمے میں جاتا آدمی کیسا کرتا؟ ہاں بوفے سسٹم ہے، اچھا ماشاء اللہ جلدی جائیں گے. پچھلی بار ایک جگہ گیا تھا ولیمے میں، میں نہیں آپ کی بات کر رہا ہوں، پل لیٹ گیا اور وہ پہنچنے تک ہی سب ٹائم ختم ہو گیا، لپیٹنے کا ٹائم ہو گیا. ساری چیزیں تھوڑا کیسا بیچ میں بریک رکھ رکھ کے کھائیں گے. کھانے والوں کے اپنے ایک طریقے ہوتے ہیں، آدمی چاہتا ہے ساری لذت اس کو ملے، یہ بھی کھائے، ہاں گوشت بھی کھائے، یہ بھی کھائے، سبزی بھی کھائے، میٹھا بھی کھائے، آئس کریم بھی کھائے، اینڈ میں پان بھی کھاتا. کسی چیز کا حق ادا کرنا اس سے محروم ہی نہ ہو، ساری لذتیں اڑائے. لیکن دینی مجالس میں تھوڑی دیر سنتا، اس کے بعد موبائل چیک کرنا شروع کرتا، بس پیٹ بھر گیا، دل بھر گیا. ہر ہر بات کتاب و سنت کی ہمارے لیے مفید ہے. یہ تو تب معلوم پڑے گا جب آخرت میں جائیں گے کہ واقعی کیا کھو کے آیا آدمی ہے. وَمَنْ أَعْرَضَ عَنْ ذِكْرِي فَإِنَّ لَهُ مَعِيشَةً ضَنْكَ وَنَحْشُرُهُ يَوْمَ الْقِيَامَةِ أَعْمَى قال ربي لما حشرتني اعمى وقد كنت بصيرا. جو میری یاد سے، دیکھیے حلق الذکر، ومن اعرض عن ذکری، جو میری یاد سے اعراض کرے، میری یاد کو اوائڈ کرے، میری نصیحت کو اوائڈ کرے، دھیان نہ دے میری نصیحت پہ. ذکر ایک بہت بڑا مفہوم ہے، صرف سبحان اللہ الحمدللہ ذکر نہیں ہے، قرآن کی تلاوت بھی ذکر ہے، اللہ اس کے رسول کی بات کو سمجھنا بھی ذکر ہے، کیونکہ وہ یاد دلاتا ہے اللہ کو، اللہ کے حکم کو، اپنے مقصد کو، آخرت کو، یاد دہانی، ریمائنڈر. ومن اعرض عن ذکری فإن له معیشة ضنکا، اس کے لیے ایک تنگ زندگی ہے،
लीजिए, शुरुआत यहीं से हो गई मुसीबत से। فَإِنَّ لَهُ مَعِيشَةً ضَنكًا, उनके लिए दुनिया में तंग ज़िंदगी है, दिल में तंगी, घबराहट, वहशत, सफोकेशन, घबराहट हो रही बहुत, एंग्जाइटी, डिप्रेशन, मेलनकोली, कितने नाम अलग अलग हैं, मुसीबतें भी हैं उसकी, रंग रंग बिरंगी तकलीफें, दिल की बीमारियां जो पहले लोगों को मालूम नहीं थी अब मालूम पड़ रही हैं। فَإِنَّ لَهُ مَعِيشَةً ضَنكًا, उसके लिए दुनिया में ज़िंदगी है कैसी, तंग, घुटन वाली। लेकिन इससे बढ़ के आखिरत में क्या है, وَنَحْشُرُهُ يَوْمَ الْقِيَامَةِ أَعْمًى, क़ियामत के दिन उसको हम अंधा बना के उठाएंगे, उसको अंधा बना के उठाएंगे। قَالَ رَبِّ لِمَ حَشَرْتَنِي أَعْمًى وَقَدْ كُنْتُ بَصِيرًا, वो कहेगा ए मेरे रब, तूने मुझे अंधा बना के क्यों उठाया, दुनिया में तो मैं आंख वाला था, आंखें थी, यहां अंधा क्यों। قَالَ كَذَلِكَ أَتَتْكَ آيَاتُنَا, ऐसे ही कि तेरे पास हमारी निशानियां आई, أَتَتْكَ آيَاتُنَا فَنَسِيتَهَا, तूने उन निशानियों को, उन आयात को भुला दिया। فَنَسِيتَهَا وَكَذَلِكَ الْيَوْمَ تُنْسَى, आज तुझे भी इसी तरह भुला दिया जाएगा, तूने मुझको भुलाया, मेरी नसीहत को भुलाया, जो मकसद मैंने दिया उसको भुलाया, आज मैं तुझे भुला दूंगा। अल्लाह भूलता नहीं है, वमा काना रब्बुका नसिया, लेकिन इब्न कसीर रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं यहाँ निसियान भूलने के माना में नहीं, क्योंकि अरबी ज़ुबान में निसियान छोड़ने को भी कहते हैं, तर्क करने को कहते हैं, तूने छोड़ दिया ना मेरी नसीहत, दीनी मजालिस में नहीं आता था, कुरान नहीं पढ़ता था, अल्लाह की बात पे ध्यान नहीं देता था, नज़रअंदाज करके अपनी मनमानी ज़िंदगी जीता था, काहे की बात अल्लाह की, काहे की बात रसूल की, तूने उसका क्या कर दिया, छोड़े रखा उसको, आज तुझे भी फनसी था, तेरे पास हक आया, तूने उसको नज़रअंदाज कर दिया, ध्यान नहीं दिया उसके ऊपर, कदर नहीं की उसकी, उसकी तरफ मुतवज्जे नहीं हुआ, आज तू चाहता है हम तेरी कदर करें, तुझको भी हमने छोड़ दिया जैसे तूने हक को छोड़ दिया। वो कदालिक अल्यौम तुंसा, लिहाजा यहाँ बहुत ज़रूरी है कि हम अल्लाह की बात, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बात, इससे एराज़ न करें, दीनी मजालिस से एराज़ न करें, इनकी नाकदरी न करें, अल्लाह उसके रसूल की बात को सीने से लगाए रखें, उसकी अजमत और उसकी ताज़ीम का अहतमाम करें, यही वो चीज़ है जो कब्र में काम आएगी, यही वो चीज़ जो कब्र में, हशर में काम आएगी। तो हदीस जो हमने सुनी वो क्या है, इदा मररतुम बिरियादिल जन्नति फरतऊ, जब तुम जन्नत के बागों से गुजरो खूब चरो। जन्नत के बागात क्या हैं, सहाबा ने पूछा तो कहा जिक्र के हलकात, ऐसी मजालिस जहां अल्लाह की याद होती हो, ये जन्नत के बाग हैं, जन्नत के उस बाग का हकदार बनने की शुरुआत यहां से होती है, जन्नत के उन बागों का हकदार बनना, उनमें दाखिले का मुस्तहिक बनना, उसकी शुरुआत यहाँ से होती कि यहाँ आदमी का दिल ईमान वाला, तक्वा वाला, तवक्कुल वाला, इबादत का शौक़ रखने वाला, गुनाहों से बचने वाला बनता, और फिर आदमी जन्नत में जाने वाला बनता। क्यों, इसलिए कि हदीस में अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि मन सलक तरीकन यल्तमिसु फीहि इल्मन सहलल्लाहु लहू बिही तरीकन इलल जन्नत। इमाम मुस्लिम ने इसको रिवायत किया है कि जो इल्म की राह चलता है, मनसलका तरीकन, जो एक ऐसा रास्ता चलता है, यल्तमिसु फीह इल्मा, जिसमें इल्म हासिल करता है, इल्म के हुसूल का रास्ता चलता है, सहलल्लाहु लहू बिही तरीकन इलल जन्नत, अल्लाह ताला इल्म के रास्ते पे चलने की बरकत से उसके लिए जन्नत का रास्ता आसान कर देता है।
मालूम हुआ कि जन्नत में दाखिले की शुरुआत इल्म से होती है, दीनी मजालिस जहाँ अल्लाह और उसके रसूल की बात होती है। लेकिन ऐसा इल्म जो सिर्फ मालूमात न बने, मालूमात में इजाफे ही का ज़रिया न बने, बल्कि ऐसा इल्म जो इंसान के ईमान को भी ताज़ा करने वाला हो। दीनी मजालिस में हम लोग बैठते हैं मालूमात, ईमान, मालूमात तो है, मालूमात से ज़्यादा अहम ईमान है, इसलिए कि मालूमात का मकसद भी ईमान है, जाना लेकिन माना नहीं, फ़ायदा है नहीं। इसीलिए अल्लाह ने क्या फरमाया, इन्नमल मुमिनून अल्लज़ीन इज़ा ज़ुकिरल्लाहु वजिलत कुलूबुहुम व इज़ा तुलियत अलैहिम आयातुहु ज़ादतहुम ईमाना व अला रब्बिहिम यतवक्कलून। ईमान वाले तो वो हैं कि जब उनके सामने अल्लाह का ज़िक्र आता है तो उनके दिल कांप उठते हैं, कांप जाते हैं, दहल जाते हैं, उनके दिलों पर कभी तारी होती है अल्लाह की अज़मत की वजह से। व इज़ा तुलियत अलैहिम आयातुहु ज़ादतहुम ईमाना, और जब उनके सामने अल्लाह की आयतें पढ़ी जाती हैं तो ईमान में बढ़ जाते हैं, इल्म में बढ़ जाते हैं, क्या कहा, ईमान में बढ़ जाते हैं। अल्लाह और उसके रसूल की बात सुनते हैं, किताब की, कुरान की आयतें सुनते हैं, बढ़ते किस में हैं, इल्म में। इल्म तो है लेकिन असल क्या है, गोल इल्म का भी क्या है, ईमान, ईमान में बढ़ जाते हैं। वअला रब्बिहिम यतवक्कलून, और अल्लाह पर तवक्कुल करते हैं, क्योंकि अल्लाह की मारिफत जब उनको सही तौर पर नसीब होती है, अल्लाह की कुदरत और उसकी बड़ाई जब उनके दिलों पर छा जाती है, मखलूक का मामला उनके सामने हल्का हो जाता है, नहीं अल्लाह जो चाहेगा होगा, हमने अपना मामला अल्लाह को सौंप दिया, सारे मसाइल छोटे दिखाई देने लगते हैं जब अल्लाह की कुदरत और उसकी अजमत, उसकी बड़ाई दिल पर छा जाती है। ये मजालिस है जिसमें होता ही है, वरना बाहर जाएंगे तो क्या है भाई, पैसा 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 है तो सब कुछ है, हाँ हाँ, बाहर जाए तो आदमी फिर अल्लाह से दूर हो के चीज़ों की बड़ाई दिखाई देती है। दीनी मजालिस में चीज़ें छोटी हो जाती हैं, अल्लाह की बड़ाई होती है। और आखिरत में फिर क्या होगा, कब्र में जाती क्या पहले पूछा जाएगा, कितना कमाया, पैकेज क्या था, तिजोरी में कितना था, बैंक बैलेंस कितना था, कितने कार्ड थे, मर रब्बुक, रब कौन, तेरा रब कौन है, सारी इन्फॉर्मेशन, सारी मालूमात, सारी एक्सपर्टीज, सारे कोर्सेज, सारी डिग्रियां, रब को पहचानता था, तेरी सारी मालूमात अपनी जगह, रब की मालूमात थी, अपने रब को पहचानता था, अगर रब की बड़ाई दिल में नहीं थी, रब की मारिफत नहीं थी, रब पर ईमान नहीं था, वहाँ समझ में आएगा कि भाई जो करना था वो तो किया ही नहीं, मैं दूसरी चीज़ों में बिजी रहा। सबसे पहला सवाल रब के बारे में है, लेकिन अफसोस कि इंसान दुनिया में सब के बारे में मालूम करता, रब के बारे में इतना मालूम नहीं करता, फेलियर, सब मालूम लेकिन रब के बारे में मालूम, सब के बारे में मालूम, रब के बारे में, मर रब्बुक, तेरा रब कौन, अपनी ज़िंदगी में रब किसको बनाया, पैसे को, डिग्री को, समाज को, रिश्तेदारी को, बाप दादा को, शैतान को, नफ्स को, माल और दौलत को, किसको बनाया, रब को रब बनाया या किसी और को रब बनाया या सबको रब बनाया। हर दिल अजीज, सब खुश या रब खुश, कायदा क्या था भाई, सबको संभालना पड़ता, शादी ब्याह में, जनाजों में, इसमें उसमें सब कुछ संभालना पड़ता, किसी को नाराज़ नहीं करना है, सारे गलत रसूमात करके रब को नाराज़, सबको खुश, ऐसा था कि तूने उनको रब का मकाम दे दिया, सारे हराम काम, शिरकियात, खुराफात, बिदात सब किया उनको खुश करने के लिए, जबकि मालूम था अल्लाह नाराज़ हो रहा है, तो तूने तरजीह किसको दी, उनको दी, कहीं उनको रब तो नहीं बनाया तूने। ये मजालिस हैं जिनमें आदमी रीसेट हो जाता है, हौसला पैदा होता है,
शिर्क बिदात से बचने का, समाज के बिगाड़ के बावजूद हक पर जमने का। अगर ये मजालिस ना हो तो आदमी को गुमराही और बिगाड़ का सैलाब ऐसा बहा के ले जाएगा जैसे तिनके को पानी ले जाता है, टिकना मुश्किल हो जाएगा। टिकने के लिए वहाँ बाहर टिकने के लिए यहाँ अंदर टिकना ज़रूरी है। आदमी यहाँ नहीं टिक पाए इन मजालिस में, वहाँ क्या टिक पाएगा। लिहाजा बहुत ज़रूरी है कि बाहर की दुनिया में फितनों से महफूज रहने के लिए और इन फितनों में जमने के लिए, कायम रहने के लिए, टिके रहने के लिए ज़रूरी है कि आदमी दीनी मजालिस में भी जमा रहे, टिका रहे। ये उसके लिए क़ुव्वत फराहम करेगी फितनों में जमने के लिए। अल्लाह ताला इसकी समझ हमको अता फरमाए। ये जो तफसील से मैंने समझाया, मकसूद उसका यही है कि इस दौर में दीनी मजालिस के एतबार से लोगों में एक एतबार से सुस्ती पाई जाती है, और खुसूसन लाइव और डाउनलोड ने तो उसको इंसान के लिए और भी हाज़िरी को मुश्किल कर दिया है। और बाद में कोई डाउनलोड करता नहीं, और बाद में कोई जाके उतना नहीं सुन पाता, इल्ला माशाल्लाह अच्छे लोग भी हैं अल्हम्दुलिल्लाह, बदगुमानी क्यों करें, लेकिन तजर्बा यही है। तजर्बा यही है कि यूट्यूब ख़ुद बोलता ना कितने वीडियो 3 मिनट तक देखता आदमी, उसके बाद ज़रा सब्ज़ी लाइए जी, बच्चे के लिए दूध लाइए, दोस्त का फ़ोन आया या कुछ और कॉल आ गया, व्हाट्सएप का मैसेज आ गया, आदमी नहीं सुनता है। यही है दीनी मजालिस, जहां आदमी बैठ के पूरी बात सुनता है और उसको वाकई इस माहौल का फ़ायदा होता है। घर में नहीं है, घर में नहीं, घर में वो बात नहीं होती है। दीनी मजलिस में आके अल्लाह के घर में उस माहौल का भी एक फ़ायदा होता है। अब फरिश्ते कैसे घेरेंगे भाई, घर पे अकेले बैठेंगे और फरिश्ते, मजलिस ही नहीं वहाँ पे। तो ये दीनी मजालिस हैं जब जमा हो के, वह मजतमा कौमुन फ़ी बैतिन मिन बुयूतिल्लाह यतलूना किताबल्लाह व यतदारसूनहु बैनहुम इल्ला हफ्फतहुमुल मलाइका। जब भी कुछ लोग अल्लाह के घरों में से किसी घर में जमा होते हैं और अल्लाह की किताब पढ़ते हैं, सीखते सिखाते हैं, तो उन्हें फरिश्ते घेर लेते हैं। तो जमा होना भी तो होना चाहिए ना, तो ये जमा होना ये बहुत बड़ी सयादत की चीज़ है। अल्लाह ताला इन दीनी मजालिस में हमको बार बार आने की तौफीक अता फरमाएं। लेकिन वाकई फ़ायदे में वो हैं जो आता नहीं बल्कि लाता भी, खुद भी आता और दूसरों को भी लेके आता। क्यों? इसलिए कि उसके बैठ के सुनने का सवाब भी उसको मिलता, तो डबल मिलता, और उसके बाद उसकी ज़िंदगी में जो तब्दीलियाँ आती उसका भी कमीशन, हाँ, लेकिन उसमें से नहीं मिलता, अल्लाह अपनी तरफ से उसको पूरा पूरा अजर देता है। दुनिया में आदमी इसे सोचता ना कि मेरे को क्या मिलेगा भाई इसमें। आप किसी को दीनी मजलिस में लेकर आए और वो दीनी मजलिस में बैठा, सुना, उसका दिल बदला, घर में जाके जो भी खैर वो करेगा आपके लाने का उसमें दखल था, लिहाजा उस सारी खैर में अल्लाह एक हिस्सा आपको देगा, लेकिन उससे काट के नहीं देगा, अपनी तरफ से देगा। ये अल्लाह का फ़ज़ल व करम है, अल्लाह के पास कोई कमी नहीं। तो जब मैं जा ही रहा हूँ तो लेके क्यों ना जाऊँ, ये मिजाज हमारा होना चाहिए कि जब मैं जा रहा हूँ एक ही आदमी सही, क्यों ना मैं उसको लेकर जाऊँ, हो सकता उसकी ज़िंदगी बदल जाए। मेरी बात से शायद वो असर ना हो, लेकिन दीनी मजलिस में जब बैठेगा, 50 लोग 100 लोग बैठ के सुन रहे हैं, उनमें बैठ के सुनेगा, हो सकता उस पर असर हो। जब आदमी कई लोगों के दरमियान बैठ के दीन की बात सुनता है, उसके दिल पर वो असर होता है जो तन्हाई में नहीं होता है, पढ़ने में नहीं होता है, नेट इंटरनेट पे सुनने से नहीं होता है। दीनी मजलिस का अपना एक असर होता है, खुद बरकात उसकी होती है। नज़लत अलैहिमुस सकीना, जो आया है उन पर सकीनत नाजिल होती है। तो ये जो सकीनत है दिलों में सुकून पैदा करती है और दिलों को दीन पर साबित कदमी का ज़रिया बनती है। दिल में दीन पर जमने में सुकून और इत्मीनान पैदा हो जाता है, जमाव पैदा होता है। अल्लाह ताला इन मजालिस में हाज़िर होने की और
دین کا علم حاصل کرنے کی توفیق ہم کو عطا فرمائیں، اور ان مجالس کو ہمارے ایمان اور تقویٰ میں اضافے اور زندگی کی بہتری اور قلوب کی زندگی کا ذریعہ بنائیں۔